हेलो, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एक्सप्लोर शूट। आज हम आए हैं यहाँ पे पिटलेन में। मेरे एक्चुअली हिमालयन का आज कोन सेट रहता है, वो एक्चुअली कोन सेट चला गया था। सो अभी कोन सेट के ऊपर एक मुझे है ना एक वाटरप्रूफ एक कैप डलवाना था। सो कैप डलवाने के लिए मैं आज यहाँ पे आया हूँ पिटलेन में। सो अभी आपको दिखाता हूँ मैं, ये एक्चुअली हड़पसर साइड में है। तो देखिए अभी सचिन भैया पिटलेन से उन्होंने ये देखिए यहाँ पे कैप फिट कर दिया। ये भैया वाटरप्रूफ है तो इसका अभी कुछ डस्टर का कोई इशू तो नहीं आएगा ना? ओके, ये कैप के ऊपर ये फिट कर दिया। सो ये यहाँ पे फिटिंग हुआ है, तो देखिए ये रहा पुराना वाला कैप और वो रहा नया कैप ब्लू कलर का। आर्ट ऑफ मोटरसाइकिल्स का हमने यहाँ पे इसमें फिट करवाया है। अभी हमारा ये तो हो गया है, हमारा वॉशिंग बाकी था। यहाँ पे गाड़ी सर्विस करने के लिए यहाँ पे वॉशिंग भी करवाते हैं, तो अभी मैं वॉशिंग के लिए वहाँ पे डलवा रहा हूँ।